So hello everyone, welcome back to my channel. Today we'll be starting off with the third section of Limited Liability Partnership Act 2008, which is incorporation of LLP. So first we have to understand ki incorporation ke liye hame kaun-kaun se documents requirement hote hain as per section 11 of this act. The most important document needed for registration is the incorporation document. ठीक है ना, अब incorporation document के लिए हमें कौन कौन सी चीजें requirement होती हैं? For a LLP to be incorporated, two or more person associated for carrying on a lawful business with a view to profit shall subscribe their names to an incorporation document. तो जो भी incorporation document होगा LLP का, उसमें at least दो person के हमें sign चाहिए कि वो एक lawful business को conduct करने के लिए LLP को form कर रहे हैं. The incorporation document shall be filed in such manner and with such fees as may be prescribed with the registrar of the state in which the registered office of the LLP is to be situated. So, जहां पर भी आपकी LLP का registered office रहेगा, उस state के ROC के पास आपको वो incorporation document file करना है, जिस तरीके से act में prescribe है और उतनी fees के साथ जो कि act में अच्छे तरीके से prescribe है. Now, statement to be filed. अब आपको कौन-कौन सी statements file करनी है? There shall be filed along with the incorporation document a statement in the prescribed form made by either an advocate or a company secretary or a chartered accountant or a cost accountant who is engaged in the formation of LLP. ठीक है, जब आप अपना incorporation document submit करेंगे ROC के पास, वहां पर एक document prescribed form में जो कि act में mention है, उस prescribed form में आप एक ऐसा document submit करेंगे जो कि submit करेगा advocate, CS, CA या फिर एक cost accountant जो कि LLP को formation में एंगेज है. By anyone who is subscribed his name to the incorporation document, अगर इस incorporation document में किसी ने subscribe करा है नाम, तो उसकी तरफ से भी वो statement लगेगी that all the requirements of this act and the rules made thereunder have been complied with. यानी कि जितनी भी requirements है इस LLP act के under, वो सारी अच्छे तरीके से follow की गई है LLP के incorporate करने के लिए. In respect of incorporation and matters precedent and incidental thereto, यानी कि LLP के incorporation के लिए जितनी भी चीजें हैं और matters हैं, वो सारे अच्छे तरीके से follow किए गए हैं, ऐसी statement लगेगी either from a CS, CA और CMA या फिर एक ऐसे इंसान से जो कि subscriber है incorporation document का. ठीक है, the incorporation document shall be in form as may be prescribed. जो भी form है prescribed form, उसमें आप submit करेंगे. State the name of the LLP, जो भी आपके LLP का नाम होगा वो आप लिखेंगे. State the proposed business of LLP, किस business में आपकी LLP engage रहेगी, वो business आपको mention करना है. आपका registered office का क्या address होगा, वो आपको mention करना है incorporation document में. Name and address of each of the person who are the partners of LLP in incorporation. Incorporation के time पर जो भी partners है LLP का, उनका address हर एक person का और उनका नाम. State the name and address of the person who are to be designated partners of LLP in incorporation. जो incorporation के time पर designated partner होगा, उसके भी नाम और address आपको fill करना पड़ेगा. Contain such other information concerning the proposed LLP as may be prescribed. और जो भी information लिखी होगी act में, उस हिसाब से आपको वो information furnish करनी है with the incorporation document. If a person makes a statement as discussed above which he knows to be false or does not believe to be true shall be punishable with imprisonment of a term which may be extended to 2 years and with fine which shall not be less than 10,000 but which may extend to rupees 5 lakh. और अगर किसी इंसान ने जान पूछ कर ऐसी information दी है जो कि वो जानता है गलत है, तो at least उसे 2 साल की जेल हो सकती है और fine लग सकता है 10,000 से लेकर 5 लाख तक का. ठीक है, नाउ इनकॉर्पोरेशन बाय रजिस्ट्रेशन. रजिस्ट्रेशन से आपको कैसे इनकॉर्पोरेशन होगा, ये लिखा मेंशन किया गया है इन सेक्शन 12 ऑफ एलएलपी एक्ट 2008. When the requirements imposed by clauses B and C of subsection 1 of section 11 have been compiled with, जब सेक्शन 11 के सारे क्लॉज की रिक्वायरमेंट आपकी फुलफिल हो जाएंगी रजिस्ट्रार के साथ, द रजिस्ट्रार शैल कंटेन द इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट एंड अनलेस द रिक्वायरमेंट इम्पोज बाय क्लॉज ए ऑफ दैट सबसेक्शन हैज नॉट बीन कंपाइल्ड विद, ही शैल विद इन अ पीरियड ऑफ 14 डेज रजिस्टर द इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट. जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स, ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो भी मैंशन किए गए थे इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट के साथ, जब ये डॉक्यूमेंट्स आरओसी के पास सबमिट कर देंगे, तो 14 दिन के अंदर जो आरओसी है वो आपके इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को रजिस्टर करेगा और एक सर्टिफिकेट देगा कि आपका एलएलपी इनकॉर्पोरेट, आपकी एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है फ्रॉम द गिव सो एंड सो स्पेसिफाइड कंडीशंस. ठीक है, तो जब भी आप डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, उसके 14 दिन बाद, एटलीस्ट 2 हफ्ते बाद, आपको आपकी इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट मिल जाएगा और वो डॉक्यूमेंट आपका रजिस्टर्ड हो जाएंगे सारे जो भी आपने सबमिट करे हैं.
The registrar may accept the statement delivered under the clause C of subsection 1 of section 11 as sufficient evidence that the requirement imposed by clause A of the subsection has been complied with. और जो आपने स्टेटमेंट डिलीवर करी थी फ्रॉम अ सी ए सी एस और सी एम ए या फिर डेजिग्नेटेड पार्टनर की तरफ से, जो भी नॉ सब्सक्राइबर है आपके इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट का, वो उसको ऐसे एक तरीके से एविडेंस मानेगा कि आपके एक्ट के सारे जो भी लीगल कॉन्सिक्वेंसेज और कंप्लाइंसेज हैं वो अच्छे तरीके से फॉलो किए गए हैं. तो जो अब ये स्टेटमेंट आप फाइल करेंगे रजिस्ट्रार के साथ, वो एविडेंस होंगे इस बात का कि आपने अच्छे तरीके से सारे लीगल कंप्लाइंसेज को फॉलो करा है एज पर दिस पर्टिकुलर एक्ट. The certificate issued under clause B of subsection 1 shall be signed by the registrar and authenticated by his official seal. तो जो भी certificate registrar आपको issue करेगा LLP के incorporation का, उसको registrar sign करेगा और अपनी official seal भी उस पर authenticate करेगा. The certificate shall be conclusive evidence that LLP is incorporated by the name specified therein. और certificate एक evidence होगा कि LLP अपनी existence में आ चुकी है for the so and so name which is mentioned in the certificate. Now registered office of LLP and change therein. तो LLP का registered office कहां पर होगा, ये मेंशन है हमारे सेक्शन 13 में. एवरी एलएलपी शैल हैव अ रजिस्टर्ड ऑफिस टू व्हिच ऑल कम्युनिकेशन एंड नोटिसेस में बी एड्रेस्ड एंड वेयर दे शैल बी रिसीव्ड. हर एक एलएलपी का एक रजिस्टर्ड ऑफिस होगा जहां पर सारे कम्युनिकेशन और नोटिस आएंगे जो आने चाहिए एक एलएलपी के पास. और डॉक्यूमेंट में बी सर्व्ड ऑन अ एलएलपी और अ पार्टनर और डेजिग्नेटेड पार्टनर देयर ऑफ बाय सेंडिंग इट बाय पोस्ट अंडर अ सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग और बाय रजिस्टर्ड पोस्ट और बाय एनी अदर मैनर एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड एट द रजिस्टर्ड ऑफिस एंड एनी अदर एड्रेस स्पेसिफिकली डिक्लेयर्ड बाय द LLP for the purpose in such form and manner as may be prescribed. ठीक है, जब आपका registered office वहां पे situated हो जाएगा तो एक certificate आएगा जिसमें आपकी सारी details आपकी mentioned होंगी LLP की, कि कौन कौन आपका partner है, designated partners है, एक prescribed form में आपका registered office रहना चाहिए, वहां पे सारे clauses उसमें mentioned होंगे. LLP may change the place of its registered office and file the notice of such change with the registrar in such form and manner and subject to such condition as may be prescribed and any such change shall take effect only upon such filing. ठीक है, एक LLP जब भी चाहे अपने registered office को change कर सकती है, और जब भी वो अपने registered office को change करेगी तो वो notice उसको file करना है registrar के पास कि for so and so reason उसने अपना registered office change करा है, और जो भी मैनर प्रिस्क्राइब किया गया है एक्ट में उसके अकॉर्डिंग आपको वो नोटिस रजिस्ट्रार को देना है. इफ द एलएलपी कॉन्ट्रवीन्स एनी प्रोविजन ऑफ दिस सेक्शन द एलएलपी एंड इट्स एवरी पार्टनर शैल बी लायबल टू अ पेनल्टी ऑफ ₹500 फॉर ईच डे ड्यूरिंग विच द डिफॉल्ट कंटिन्यूज सब्जेक्ट टू द मैक्सिमम ऑफ 50,000 फॉर द एलएलपी एंड इट्स एवरी पार्टनर. और अगर एलएलपी इस सेक्शन के किसी भी प्रोविजन से कॉन्ट्रवीन करती है या फिर इसको अच्छे से फॉलो नहीं करती है तो जब तक भी आपका डिफॉल्ट चलेगा पर डे आपका पेनल्टी लगेगी 500 और हर एक पार्टनर को मैक्सिमम 50,000 तक का पेनल्टी अमाउंट देना पड़ सकता है एवरी पार्टनर जो कि इस डिफॉल्ट में शामिल होगा. Now, effect of registration as per section 14. Registration on registering a LLP shall have name be capable of. अगर LLP register हो जाती है तो उसके क्या effect होंगे, वो किसी के ऊपर केस कर सकती है और उसके ऊपर भी किसी के ऊपर केस हो सकता है. वो अपने नाम पर property को acquire, own और hold कर सकती है और अपने नाम पर property को dispose भी कर सकती है, चाहे वो property आपकी movable हो, immovable हो, tangible हो या intangible हो. उसकी एक common seal होगी अगर वो चाहे, because common seal is optional. और doing and suffering such acts and things as body कॉर्पोरेट में लॉफुली डू एंड सफर. ठीक है, वो उन सारे एक्ट्स को कर सकती है और उन सारे एक्ट से सफर भी कर सकते हैं कॉन्सिक्वेंसेस जो कि एक बॉडी कॉर्पोरेट कर सकती है एज अ सेपरेट लीगल एंटिटी. नाउ नेम एज पर सेक्शन 15. Every limited liability partnership shall have either the words limited liability partnership or acronym LLP as the last word of its name. तो जो भी नाम होगा LLP का उसके बाद या तो आप limited liability partnership पूरा लिखेंगे या फिर LLP एक acronym आप अपने नाम के आगे लगाएंगे. No LLP shall be registered by a name which in the opinion of central government is undesirable or identical or too nearly resembles to that of any other LLP or a company or a registered trademark of any other person under the Trademarks Act 1999. कोई भी LLP इस नाम से incorporate नहीं होगी जो central government के हिसाब से वो नाम अगर इनडिजायरेबल है या फिर अगर किसी दूसरी ट्रेडमार्क एलएलपी या कंपनी के साथ रिसेंबल कर रहा है. अगर किसी भी ट्रेडमार्क एक्ट 1999 के किसी प्रोविजन के साथ कॉन्ट्रवीन कर रहा है, किसी और एलएलपी कंपनी के नाम के साथ वो मैच कर रहा है और वो अनडिजायरेबल है सेंट्रल गवर्नमेंट की आईज में, तो वो नाम आप नहीं रख सकते हैं अपनी एलएलपी का. नाउ
रिजर्वेशन ऑफ नेम एज पर सेक्शन 16 अ पर्सन में अप्लाई इन सच फॉर्म एंड मैनर एंड अकम्पनीड बाय सच फीस एज मे प्रिस्क्राइब टू द रजिस्ट्रार फॉर द रिजर्वेशन ऑफ अ नेम सेट आउट इन द एप्लीकेशन एज द नेम ऑफ अ प्रपोज्ड एनएलपी और द नेम टू विच एनएलपी प्रपोजेस टू चेंज इट्स नेम. ठीक है, अगर आपको अपना नेम रिजर्व करवाना है तो आपको एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म और मैनर जो कि एक्ट में मेंशन है उस हिसाब से आप फीस देखकर अपना नेम जो भी आपको रखना है एलएलपी का वो आप रजिस्ट्रार के पास सबमिट कराएंगे. और अगर वो नाम नहीं मिलता है तो एक ऑप्शनल नेम भी आप रजिस्ट्रार के पास सबमिट ऑन करवाएंगे. अपॉन रिसीट ऑफ एन एप्लीकेशन इन सबसेक्शन 1 एंड ऑन पेमेंट ऑफ द प्रिस्क्राइब्ड फी, जब आप उस एप्लीकेशन को सबमिट कर देंगे और पेमेंट कर देंगे जो भी फी प्रिस्क्राइब्ड है, द रजिस्ट्रार में इफ ही इज सेटिस्फाइड सब्जेक्ट टू द रूल प्रिस्क्राइब्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट इन द मैटर, द नेम टू बी रिजर्व्ड इज नॉट वन व्हिच मे बी रिजेक्टेड ऑन एनी ग्राउंड रेफर्ड टू इन सबसेक्शन 2 of section 15, reserve the name for a period of 3 months from the date of intimation by the registrar. ठीक है, तो registrar पहले उन names को देखेगा कि कहीं वो central government में के हिसाब से undesirable तो नहीं है या identical नहीं है किसी LLP के साथ, और फिर उसे 3 month के लिए, 3 months के लिए वो उसको reserve कर देगा. ठीक है, now change of name of LLP as per section 17, notwithstanding anything contained in section 15 and 16, if through inadvertence or otherwise the LLP on its first registration or on its registration by a new body corporate its registered name is registered by a name which is identical with or too nearly resembles to that of another LLP or a company or a registered trademark of a proprietor under the Trademark Act 1999, then an application of such LLP or proprietor referred in clause A and B respectively or a company, the central government may direct that such LLP to change its name or a new name within a period of 3 months from the date of issue of such direction. So, jis time bhi registrar ko aise lagega, उस 3 महीने के अंदर जब उन्होंने नाम रिजर्व कर दिया है उस 3 महीने के अंदर देखा जाएगा कि कहीं आपका एलएलपी का नाम किसी और एलएलपी कंपनी के साथ मैच तो नहीं कर रहा या फिर ट्रेडमार्क एक्ट के अंदर किसी के साथ लग तो नहीं रहा. तो अगर वो किसी के साथ मैच करेगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको एक नोटिस इशू करेगी और उस नोटिस के इशू के 3 महीने के अंदर आपको अपना एलएलपी का नाम चेंज करना होगा. और जो भी आप चेंज करेंगे अपनी एलएलपी का नाम, दैट हैज टू बी इंटीमेटेड टू द रजिस्ट्रार विद इन अ स्पेसिफाइड टाइम पीरियड. ठीक है, it is further provided that an application of the proprietor of the registered trademark shall be maintainable within a period of 3 years from the date of incorporation or registration or change of LLP under this act. ठीक है, साथ ही साथ अगर आपका आपके एलएलपी का कोई ट्रेडमार्क भी है, कोई सिंबल भी है, अगर वो भी आपको चेंज करना है तो आपको वो मेंटेन करना पड़ेगा 3 ईयर तक का इनकॉर्पोरेशन और रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, फिर बाद में आपको उसको रिन्यू करवाना पड़ेगा. Where a LLP changes this name or obtains a new name under subsection 1, it shall within a period of 15 days from the date of such change give notice to the change of registrar. जब भी आप अपना name change करेंगे तो वो same change आपको 15 दिन के अंदर registrar को intimate करना है along central government के order के साथ. आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को भी एक नोटिस देना पड़ेगा कि आप अब सो एंड सो एलएलपी का आप नेम चेंज कर रहे हैं फ्रॉम दिस टू दिस, हु शैल कैरी आउट नेसेसरी चेंजेस इन सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, क्योंकि रजिस्ट्रार और सीजी ही आपके सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन में नाम को चेंज कर सकते हैं. और 30 दिन के अंदर आपका वो नाम चेंज होकर आ जाएगा विद द चेंज नेम जो भी आपने अप्रूव करवाया है रजिस्ट्रार और सीजी से. If the LLP is in default in complying with any direction given under subsection 1, the central government shall allot a new name to the LLP in such manner as may be prescribed and the registrar shall enter the new name in the register of LLP in place of the old name and issue a fresh certificate of incorporation with new name which the LLP shall use thereafter. ठीक है, अगर LLP किसी भी provision के साथ contravene करती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे सकती है एलएलपी को, और वही नाम से फिर रजिस्ट्रार एक नया सर्टिफिकेट इशू करेगा एलएलपी को, उसी सेम नेम से एक नया सर्टिफिकेट निकलेगा इनकॉर्पोरेशन का और फिर वही नेम एलएलपी को यूज करना पड़ेगा. नथिंग कंटेन इन दिस सबसेक्शन शैल प्रिवेंट एलएलपी फ्रॉम सब्सिक्वेंटली चेंजिंग इट्स नेम इन अकॉर्डिंग टू द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 16. और अगर सीजी अपने हिसाब से नाम चेंज कर लेती है तो उसके बाद भी एलएलपी सेक्शन 16 के अंडर अपना नाम फिर से चेंज करवा सकती है. द ओनली कंडीशन इज कि 15 डेज के अंडर आपको रजिस्ट्रार को इंटीमेट करना है, आपको सीजी को भी बताना है कि आप सो एंड सो नेम चेंज कर रहे हैं, और जो भी नेम आपको चेंज करेगा उसके हिसाब से फिर 30 दिन के अंदर आपको नया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल जाएगा विद द न्यू नेम ऑफ योर एलएलपी ऑन इट. ठीक है, सो दिस वॉज द होल प्रोसेस ऑफ इनकॉर्पोरेशन. कि सबसे पहले आपको इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट फाइल करना है जिसमें आपकी ये सारी स्टेटमेंट्स लगती हैं फाइल करने की, और इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में क्या क्या चीजें कंटेन रहती हैं वो आपको देखना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करवाना है अपने नेम का,
ठीक है। रजिस्टर्ड ऑफिस का क्या सीन है वो आपको देखना है, रजिस्ट्रेशन का क्या इफेक्ट होता है वो आपको लर्न करना है, नेम क्या रख सकते हैं आप, नेम का रिजर्वेशन कैसे वो चेंज होगा वो आपको देखना है, और अगर आप डिफॉल्ट करते हैं तो उस केस में क्या होगा। सो दिस होल प्रोसेस ऑफ इनकॉर्पोरेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू रिमेंबर ऑल ऑफ इट। ठीक है, सो आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड इट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।